जब आप किसी को जम्हाई लेते हुए देखते हैं तो आपको भी जम्हाई आने लगती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब कोई व्यक्ति जम्हाई लेता है तो उसका मिरर न्यूरॉन सिस्टम एक्टिव हो जाता है। ये दिमाग के खास सेल्स होते हैं जो तब सक्रिय होते हैं जब हम कोई काम करते हैं या किसी को वही काम करते हुए देखते हैं। इस वजह से सामने वाले को जम्हाई लेते देखकर आपका मिरर न्यूरॉन सिस्टम भी एक्टिव हो जाता है और आपको भी जम्हाई आने लगती है। दोस्तों, यह वीडियो बनाते वक्त मुझे तो कई बार जम्हाई आई है। क्या आपको भी वीडियो देखते वक्त जम्हाई आई है? कमेंट में यस और नो जरूर लिखें।